छींक का जवाब देने वाला अगर काफिर हो तो उस वक़्त की दुआ, यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम, अल्लाह ताला तुम्हें हिदायत दे और तुम्हारा हाल दुरुस्त करे। छींक का दुरूद, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्लि हालिन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व अला अहलि बैतिही, हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र है और अल्लाह का दरूद हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपके घर वालों पर।